फ़ोन में आवाज़ कम आ रहा है दोस्तों। अगर आपके भी फ़ोन में बहुत सी कम आवाज़ आ रहा है तो वीडियो को ध्यान से देखना। मैं आपको बताऊंगा फ़ोन में कम आवाज़ क्यों आता है। किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, वन प्लस, सैमसंग, ओप्पो, वीवो, रेडमी, एमआई, पोको, 3 सेटिंग आपको अपने फ़ोन के अंदर करना है और ये प्रॉब्लम 100% ठीक कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से बहुत सी कम आवाज़ आ रहा है तो कैसे आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकेंगे, वीडियो को बिना उसके पूरे आखिर तक जरूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। आइए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से बहुत सी कम आवाज़ आ रहा है कैसे आप ये प्रॉब्लम ठीक करेंगे। दोस्तों, आपको अपने फ़ोन के अंदर कुछ सेटिंग करना है। अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग ओपन कर लीजिए। सेटिंग में आने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे देखिए ऑप्शन है साउंड्स एंड वाइब्रेशन, यह ऑप्शन सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर एक ऑप्शन है डू नॉट डिस्टर्ब, इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर यहाँ पर ये सेटिंग ऑन है तो ये सेटिंग आपको बंद रखना है। जैसे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आप रीड कर सकते हो, टर्न ऑफ साउंड एंड वाइब्रेशन, यू कैन अलाउ एक्सपेंशन बिलो। ठीक है, ये सेटिंग आपको बंद करना है। फिर नीचे यहाँ पर चेक कर लीजिए साइलेंस मीडिया, अगर ये सेटिंग भी ऑन होगा तो ये सेटिंग आपको यहाँ से बंद करना है। ये करने के बाद फिर यहाँ से बैक करना है। नीचे यहाँ पर एक वॉल्यूम के अंदर मीडिया, ये साउंड आपको फुल करना है। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर जितने भी साउंड ऑप्शन है, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये सारे साउंड आपको फुल करना है। ठीक है, जैसे यहाँ पर मैं बढ़ा रहा हूँ इस तरीके से आपको बढ़ा लेना है। ठीक है, फुल करना है। ये करने के बाद नीचे ऑप्शन है मीडिया वॉल्यूम म्यूटेड, अगर ये ऑन होता है इससे भी आपको बंद करना है। ठीक है, इतना करने के बाद यहाँ से बैक करना है। ये पहला सेटिंग था। ये करने के बाद अभी दूसरा सेटिंग आपको करना है। अपने फ़ोन को एक बार आपको रिस्टार्ट करना है। ठीक है, वॉल्यूम अप बटन और पावर बटन एक साथ प्रेस करना है, या फिर जैसे भी आप अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करती हो रिस्टार्ट कर लीजिए। यहाँ पर मैं फ़ोन रिस्टार्ट कर लेता हूँ, यानी स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। ठीक है, ये करने के बाद ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। स्पीकर से आपको सही से आवाज़ सुनने को मिलेगा। स्पीकर से जो स्लो साउंड आ रहा था ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर आपने ये भी कर लिया तब भी आपको बहुत ही कम आवाज़ सुनाई दे रहा है आपके फ़ोन से, तो हो सकता है आपके फ़ोन के स्पीकर के अंदर डस्ट, कचरा या फिर पानी वगैरह यहाँ पर स्पीकर के अंदर चला गया हो। तो आपको स्पीकर क्लीन करना होगा, जो मैं आपको नंबर 3 सेटिंग के अंदर बताऊंगा। अगर आपका फ़ोन पानी में गिर गया हुआ है, ऐसे में स्पीकर के अंदर पानी भी हो सकता है चला गया हो, जिसकी वजह से स्पीकर से आवाज़ सही से नहीं आ रहा हो, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, स्पीकर क्लीन करना है ताकि स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट है, कचरा है, पानी है, वो बाहर निकल जाए। आप ब्रश के थ्रू ऊपर से यहाँ पर साफ कर सकती हो, या फिर जो मैं आपको तीसरा सेटिंग बताऊंगा जिससे करने के बाद स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल्स हैं, पानी है, वो आप आसानी से निकाल सकते हो और स्पीकर से आपको सही से आवाज़ सुनने को मिलेगा, जो मैं आपको नंबर 3 सेटिंग के अंदर बताऊंगा। जैसा कि अभी यहाँ पर यह फ़ोन रिस्टार्ट हो रहा है, एक बार स्विच ऑन हो जाए फिर मैं आपको यह स्टेप करके दिखाऊंगा। ठीक है, और यहाँ पर पासवर्ड एंटर करके स्क्रीन अनलॉक करते हैं। ठीक है, देख सकते हो यहाँ पर रिस्टार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब फिर स्पीकर क्लीन करने के लिए आपको करना है कि अपने फ़ोन के अंदर किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। ठीक है, ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर जैसा आप ब्राउज़र ओपन करते हो, अभी यहाँ पर इंटरनेट कनेक्ट हो रहा है। ठीक है, कनेक्ट हो चुका है। आपको सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर, ये लिखकर आपको सर्च करना है। जैसा आप सर्च करेंगे पहला लिंक फिक्स माई स्पीकर, ये वेबसाइट ओपन करना है। ठीक है, वेबसाइट यहाँ पर ओपन करने के बाद पहले से यहाँ पर अपने फ़ोन के अंदर वॉल्यूम आपको फुल करना है। ठीक है, वॉल्यूम यहाँ पर फुल कर दीजिए। ये करने के बाद नीचे यहाँ पर एक बटन है, देखिए, जैसा आप नीचे हो तो ये बटन के ऊपर क्लिक करना है। एक बार क्लिक कीजिए। ठीक है, इस तरीके से आपको बटन के ऊपर क्लिक करके 1 मिनट के लिए वेट करना है और स्पीकर से तेज़ आवाज़ आएगा और स्पीकर के अंदर जो भी पानी है, डस्ट है, वो यहाँ पर बाहर निकल जाएगा। ठीक है, बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ये बटन के ऊपर आप क्लिक करते हो 1 मिनट आपको वेट करना होगा। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ से फिर से बटन के ऊपर क्लिक करके ये सेटिंग ऑफ करना है और स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट है, पानी है, पार्टिकल्स है, जो भी चला गया होगा डस्ट के मतलब स्पीकर के अंदर, वो बाहर निकल आएगा और स्पीकर क्लीन हो जाएगा। ये 3 सेटिंग एक बार अपने फ़ोन के अंदर कर लेना। देखना आपके स्पीकर से जो स्लो साउंड आ रहा था, तेज़ आवाज़ आपको सुनने को मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।